सभी भाइयों को मंजीत यादव की तरफ से नमस्कार। आज हमारी विजिट सनसनीवाल डेयरी फार्म पे है, जो गांव का नाम है पुर, तहसील भवानीखेड़ा और ज़िला भिवानी। आज हमारी विजिट है सेलिंग एनिमल जो इस फार्म पे हैं उनके बारे में डिटेल से आगे पूछेंगे। उससे पहले जो भी भाई आज चैनल पे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आगे हम जो भी एक आम पशुपालक से लेके और एक ब्रीडर तक की जो वीडियो डालते हैं, नॉलेजफुल वीडियो भी डालते हैं, फीडिंग के भी डालते हैं, हर तरह की वीडियो वो आप तक पहुंचती रहें। आगे भाई से इन एनिमल्स के बारे में डिटेल से पूछेंगे। नमस्कार भाई साहब। नमस्कार मंजीत भाई, सबसे पहले आपका स्वागत है फार्म पे, और जितने भाई वीडियो देख रहे हैं सभी को मेरी तरफ से नमस्कार। धन्यवाद भाई साहब। अभी आज अपने पास सेलिंग के लिए कितने एनिमल हैं? भाई साहब अभी तो 2-4 पशु तो बिके हुए हैं। हाँ। जैसे कि कम है, अच्छा, 2-3 दिन पहले बिके हैं। बाकी लगभग 10 से 15 के बीच में भैंसे हर टाइम अपने पास उपलब्ध रहती हैं बिकने वाली। एक जो आपका सेलिंग का काम है, काफ़ी भाई हैं उनकी ये डिमांड रहती है कि बाहर से आएंगे तो रुकने वगैरह की व्यवस्था और ट्रांसपोर्टेशन की बहुत समस्या रहती है। कोई भी समस्या नहीं है। आपके पास ये सुविधाएं उपलब्ध हैं प्रेजेंट में? बिल्कुल सारी सुविधा है, कोई समस्या नहीं आती। बाकी जो भाई नए हैं जिनको इस तरह की समस्या आती है, अगर वो भी चाहें तो मैं उनके लिए लेबर की सुविधा, लेबर प्रबंध करवा दूंगा। अच्छा। जो गाड़ियों के साथ जाने वाले हैं या गाड़ियों की भी किसी भाई को समस्या आ रही है, आप बेझिझक किसी भी टाइम फोन करें, कोई समस्या नहीं है। लेबर की, ट्रांसपोर्टेशन की, चाहे वो कहीं भेजनी हो ऑल ओवर इंडिया में। ठीक है भाई, आप एक एक करके जो सेलिंग एनिमल हैं उनके बारे में बताएं कि कितना दूध है। हाँ, मैं जल्दी बता देता हूँ। ये चौथी बार की ब्याई हुई है, पिछले साल 20-21 किलो दूध दे रखा है। और अभी 5-6 दिन की ब्याई में 15-16 लीटर दूध अभी इसमें है। तो बढ़िया ब्रीडिंग के हिसाब की बहुत अच्छी भैंस है, और 20 किलो से कम इस बार भी नहीं रही। बिल्कुल भाई, जो ब्रीडिंग के एक एनिमल के अंदर ज़्यादा मैं एक पशु पे इतना टाइम भी नहीं लूँगा और वैसे भी नहीं बताऊँगा, क्योंकि जो आज कैमरे के सामने जो चेहरा है वो मेरे हिसाब से मेरे से ज़्यादा ही नॉलेज होगी एनिमल्स की, क्योंकि ब्रीडिंग के लायक जो एक पशु में जो क्वालिटी होनी चाहिए, सींग से लेके हाइट, लेंथ और अडर की क्वालिटी है, वो भी काफ़ी शानदार है। तो अभी प्रेजेंट में कितना दूध है भाई साहब इसमें? अभी 15-16 लीटर दूध है। 5 दिन की ब्याई हुई है, पूरी तरह से सेट नहीं हुई है, खा पी नहीं रही अच्छे से। ठीक है, ठीक। दे देगी 20 किलो दूध तैयार हो जाएगा तभी बेचेंगे। ठीक। इससे आगे फिर ये भैंस है दूसरी बार की, इसमें 15-16 लीटर दूध इसमें है, और साफ सुथरी झोटी है, बिल्कुल शरीफ और शांत है। बिल्कुल भाई साहब, जो आपके जो पशु मैंने देखे हैं, जो अडर की क्वालिटी है इनकी, वो काफ़ी शानदार है। और जो मैं कहूँगा पेमेंट खर्च करते हैं बाहर से, वो मैं कहूँगा अकेले मिल्क से हटके थोड़ा ब्यूटी पे भी पैसा लगाएं, ताकि आगे जब ड्राई पे अगर किसी कारणवश मानो बेचनी पड़ गई तो उसकी जो पेमेंट है वो काफ़ी अच्छी उठ सकती है। तो अभी इसमें प्रेजेंट कितना दूध बताया आपने? अभी 15-16 लीटर दूध है। 15-16 लीटर। तो आगे और भाई साहब आगे बताओ। ये थोड़ी बीमार हो गई थी, 2-4 दिन में सेट हो जाएगी, फिर बताएंगे इसके बारे में। ठीक। एक ये भैंस है, चौथी बार की ब्याई हुई है। अभी 19 किलो दूध इसमें तैयार है। बिल्कुल। और अभी अगली 4-5 जो इसकी मिल्किंग है, हम बाकायदा लाइव दिखाएंगे या रिकॉर्ड करके दिखाएंगे, और रूटीन में 4-5 टाइम का इसका दूध दिखाएंगे। मेरी उम्मीद 22 किलो दूध की है इसकी, तो 22 किलो दूध देना चाहिए। जो भी भाई इस भैंस की मिल्किंग देखना चाहता है वो भाई के चैनल पे जाके देख सकता है, सनसनीवाल डेयरी फार्म पे। तब तक शायद आ चुकी होंगी 1-2 मिल्किंग। हाँ। तो काफ़ी शानदार क्वालिटी है, जो मैन एक मुर्रा के अंदर जो दूध वाली भैंस में देखी जाती है। जो इसका पुट्ठा है, काफ़ी चौड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा है, और सींग है वो भी बिल्कुल इक्वल बैलेंस के ऊपर। टेल में कुछ ही बाल वाइट हैं, और जो टीथ की स्पेसिंग है वो भी काफ़ी शानदार है। और मैंने अडर की क्वालिटी है वही देखी जाती है, क्योंकि अडर सही होगा और दूध में ठीक होगी तो मैं कहूँगा ड्राई तक भी एनिमल जो दिखने में सुंदर होगा उसका आम आदमी ग्राहक मिल जाएगा। तो आगे और भाई साहब के पास एनिमल है, इसमें 15-16 किलो दूध है। हाँ। टाइट अडर की है, ज्यादा खुले अडर की नहीं है, लेकिन 15-16 किलो दूध है इसमें। इससे आगे ये दूसरी ब्यात की, इसमें भी 15-16 किलो दूध है। इसमें 16-17 किलो दूध है, दूसरे ब्यात की है, दोनों दूसरे ब्यात की जोड़ियां हैं।
थोड़ा इस साइड बोल दो एक बार उसमें। ये देखिए हर पशु है उसका जो अडर है वो काफ़ी शानदार है, क्योंकि इतने मशहूर भी और सोशल मीडिया का यूज़ करने वाले हैं, तो मैं कहूँगा जो भी एनिमल इन्होंने सिलेक्ट किए हैं काफ़ी एक से एक शानदार एनिमल है। तो जो भी पशुपालक भाई इनसे पशु लेना चाहता है तो मैं वीडियो में भाई का, सुरेंद्र भाई एक बार अपना नंबर बता दो। 98123 98123 01213 01213 98 123 01213। तो मैं कहूँगा जो भी बाहर से ग्राहक हरियाणा के अंदर पशु खरीदने आते हैं, आज कंपटीशन हर मैं उस भाई को कहना चाहूँगा जो इस फील्ड में आके और किसी भी आदमी को नीचा दिखाना या एलिगेशन लगाने का काम करेगा, उससे पहले मैं कहूँगा आप इस फील्ड में आएँ और पैसे लगा के, और मेरे हिसाब से 1-2 महीने रुक के देखें, उसके बाद कहीं किसी की टोका टिप्पणी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि जब तक कोई भी काम हो, आदमी चाहे पशुपालन लगा लीजिए चाहे कोई भी फील्ड, जब तक वो जीतता है ना तब तक सबको अच्छा लगता है, लेकिन जब उस फील्ड में आता है ना उसको पता लगता है कि उसके अंदर सक्षम होने में कितनी मेहनत लगती है। तो जो बाहर से व्यूअर आ रहे हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे भाई साहब? भाई जहाँ से भी पशु लें, चाहे हमारे फार्म से लें, 2 टाइम दूध निकाल के लें, पूरी तसल्ली करके लें। बिल्कुल। और लेने से पहले सर्वे करें मार्केट का, कहाँ से सस्ता पशु आपको मिल सकता है। हाँ। और कोई भी 2 पैसे भी अगर लाख रुपए की भैंस लेनी है तो भी कोई ये करोड़पति आदमी तो लेगा नहीं। बिल्कुल, सब किसान पशुपालक लेंगे। मैं तो ये कहूँगा जहाँ से भी लें अपनी पूरी तसल्ली करके पशु। और कुछ भाई बोल देते हैं कि व्यापारी के पास जो भी है एनिमल है वो ऐसा होता है वैसा होता है। देखिए हमारे घर कोई ऐसी तो सिस्टम है नहीं कि जो हम अपने घर इनको बनाते हैं। एक आम फार्म, अगर ये गलत हैं तो ये यहाँ भी गलत हैं और वहाँ एक आम फार्मर के पास से खरीदी थी वहाँ भी गलत थी। लेकिन मैं कहूँगा भाई ने जो स्पष्ट कर दिया, जो भी पशुपालक लेना चाहता है वो 2 टाइम की मिल्किंग करे, उसके बाद में किसी के ऊपर टोका टिप्पणी का कोई काम नहीं रहेगा। और जहाँ तक मैंने अब तक जितनी भी वीडियो बनाई हैं, शायद हाईटेक फार्म की ये पहली वीडियो होगी, क्योंकि मैं छोटे किसान या छोटे व्यापारियों के पास ही वीडियो बनाने में अभी तक जो भी वीडियो आई हैं, तो मैं कहना चाहूँगा एक साथ इतने पशुओं का सिलेक्शन करना भी बहुत मेहनत का काम है। और हर पशु का कलर है वो बिल्कुल जेड ब्लैक है, लेकिन थोड़ा लाइट मूड होने के कारण थोड़ा ब्राइटनेस भी ज़्यादा है, इसलिए थोड़ा रेड कलर लग रहा है। और जो ज़्यादा दूध वाली भैंस होगी उसमें थोड़ी बहुत रेडनेस वैसे भी आ जाती है। तो जो भी पशुपालक वीडियो देख के सुरेंद्र भाई से संपर्क कर सकता है और एनिमल लेना चाहता है, वो एक एनिमल के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी ले सकता है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना आपको भाई के जो पशु हैं वो कैसे लगे। लास्ट में देश विदेश से जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं सभी को मंजीत यादव की तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, राम राम।